मगरूर बादशाह। इटली के एक राजा ने अपनी शक्ति और धन पर घमंड करते हुए गरीबों से बात करना भी बुरा समझा। इतने सारे लोगों ने उसे नापसंद किया। एक दिन राजा शिकार करने गया। वह एक जानवर का पीछा कर रहा था कि उसका घोड़ा नियंत्रण से बाहर हो गया। दूर सभी सेवक, सैनिक, मंत्री सब चले गए और राजा अकेला रह गया। इस बीच एक किसान ने राजा के घोड़े की रकाब पकड़ ली। उसका रूप राजा के समान था। अंतर ये था कि उसके कपड़े और हालत गरीबों की तरह थे। लेकिन मैं आ रहा हूँ और भूखा प्यासा जा रहा हूँ, लेकिन कोई मेरी बात नहीं सुनता। गरीब आदमी को मैले कपड़ों में देखकर राजा ये कहकर आगे बढ़ गया कि मैं ऐसे लोगों से बात नहीं करता। गरीब किसान तब तक उसका पीछा करता रहा जब तक कि राजा एक तालाब पर नहीं पहुंचा और उतर गया। उसने अपना मुकुट और कपड़े उतार दिए और उन्हें एक तरफ रख दिया और नीचे स्नान करने के लिए तालाब में चला गया। जब राजा तालाब में उतरा तो गरीब किसान ने राजा के कपड़े पहन लिए और मुकुट उसके सिर पर रख दिया और राजा के घोड़े पर सवार हो गया। किसान राजा थोड़ी दूर चला था जब उसकी मुलाकात शाही सेवकों चकर से हुई, जिन्होंने उसे राजा के रूप में विनम्रता से बधाई दी और उसके साथ शाही महल में गए। जब असली राजा तालाब में नहाकर बाहर आया तो कपड़े, मुकुट और घोड़ा नहीं था। वह बहुत डर गया, लेकिन अब क्या हो सकता है। वह एक गरीब किसान के खराब कपड़े पहनकर शहर पहुंचा और उसके बाद कई दिनों तक भूखा और भटकता रहा। लेकिन अब उसकी हालत ऐसी थी कि जब वह उससे बात करता तो कोई अपना मुंह नहीं खोलता था, और जब वह कहता कि मैं तुम्हारा राजा हूँ तो लोग उसे पागल समझेंगे और उस पर हंसेंगे। इस तरह 2-3 सप्ताह बीत गए। राजा की माँ ने जब इस पागल की कहानी सुनी तो उसे बुलाकर उसकी छाती पर तिल का निशान देखा, जिससे उसकी सच्चाई की पुष्टि हो गई। असली राजा की ये दशा देखकर किसान ने कहा, क्या तुम वही व्यक्ति हो जिसने धन और सरकार के घमंड में गरीब की पुकार नहीं सुनी? मैंने उसे दंडित करने के लिए सब किया। यदि आप अपना अहंकार छोड़कर दया और न्याय को स्वीकार करते हैं तो मैं आपका सिंहासन वापस करने के लिए तैयार हूँ, या मैं हत्या का आदेश भी दे सकता हूँ। ये सुनकर राजा ने विनम्रता और पछतावे के साथ अपनी गलती स्वीकार की और किसान ने उससे कहा। उसने सिंहासन वापस कर दिया और घर गया। उसके बाद राजा ने अपना सुधार किया और कुछ ही दिनों में दूर दूर तक उसके अच्छे नाम का डंका बजने लगा।